हाय फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तो दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि अगर आपके भी हड्डियों से कट कट की आवाज़ आती है तो ये हो सकता है कि आप किसी गंभीर बीमारी से पीड़ित होने वाले हैं। तो देखिए, हड्डियों से कट कट की आवाज़ क्यों आती है? आपके कैल्शियम की कमी हो जाती है, हड्डियों के बीच में एयर बबल्स बनना चालू हो जाते हैं, तो उसमें गैप हो जाता है। जब आप चलते हैं फिरते हैं तो घुटनों से कट कट की आवाज़ आती है। तो देखिए, आधुनिक जीवन शैली और बदलती दिनचर्या, उल्टा सीधा खान पान की वजह से बॉडी में कैल्शियम की कमी हो रही है। ऑस्टियोरोथोसिस एक बीमारी होती है जो कि हड्डियों से रिलेटेड होती है। जिन लोगों के घुटनों में दर्द होता है वह हड्डियों की कमजोरी की वजह से होता है। तो अब देखिए, अगर आपके भी हड्डियों से कट कट की आवाज़ आ रही है, चलने फिरने में जब आप बिस्तर से उठते हैं तो कट की आवाज़ आती है, उठते हैं घुटनों के बल या खड़े होते हैं तो आवाज़ आती है, तो ये हो सकता है कि आप में हड्डियों से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम होने वाली है। देखिए, ज़्यादा फास्ट फूड खाना और अनाप शनाप खाना, ज़्यादा मिर्च मसाले वाले खाना खाने से आपके बॉडी में कैल्शियम की कमी हो जाती है। जो पोषक तत्व होते हैं आपकी बॉडी में वह भी खत्म हो जाते हैं। तो देखिए, बदलती जीवन शैली ने लोगों के सामने कितनी सारी समस्याओं को लाके खड़ा कर दिया है। तो अब मैं आपको बताता हूँ कि किस तरीके से आप अपनी बॉडी को स्वस्थ रख सकते हैं। कैल्शियम वाले फूड का सेवन करें। जिन फूड्स में कैल्शियम सबसे ज़्यादा पाया जाता है, जैसे दूध, दूध से बनी चीज़ें, पनीर, दही, मठा और भी ड्राई फ्रूट्स। तो ड्राई फ्रूट्स का भी अगर आप सेवन करते हैं तो आपकी हड्डियों को कैल्शियम मिलेगा और एयर बबल्स होंगे वो कम हो जाएंगे, तो हड्डियां कमज़ोर नहीं रहेंगी और हड्डियां मजबूत रहेंगी। नियमित रूप से आपको एक्सरसाइज करनी है। अगर आप भी अपना सारा दिन सारा रात बिस्तर पर ही बिता देते हैं तो ये गलत है। तो आपके देखिए, मूवमेंट बहुत ज़रूरी होता है। अगर आप अपने शरीर को हिलाते डुलाते रहेंगे, एक्सरसाइज करेंगे और पर्याप्त नींद लेंगे तो आपकी हड्डियां मजबूत रहेंगी और आपका शरीर भी स्वस्थ रहेगा। दोस्तों, अपनी डाइट में ऐसे फ्रूट्स को शामिल करिए जिनमें विटामिन सी पाया जाता है। जो खट्टी चीज़ें होती हैं जैसे संतरा हुआ, नींबू हुआ, पालक हुआ, ब्रोकली हुई, क्योंकि इनमें एंटीऑक्सीडेंट भरपूर मात्रा में पाए जाते हैं जो कि आपके शरीर में जो पोटेशियम, मिनरल्स और विटामिन होते हैं उनकी पूर्ति कर देते हैं। अगर आपके ब्लड में हीमोग्लोबिन की मात्रा कम है, ब्लड की जांच कराई है आपने, उसमें हीमोग्लोबिन कम आया है, तो अगर आपको खून की पूर्ति करनी है तो ड्राई फ्रूट्स, पर्याप्त नींद, ज़्यादा पानी पीना, संतरा, नींबू, क्योंकि इनमें ओमेगा 3 फैटी एसिड्स पाए जाते हैं। और देखिए, जब आप इन खट्टी चीज़ों का सेवन करते हैं तो इनमें होता है फाइबर, आपका पेट रहता है भरा भरा सा और आप अनाप शनाप खाने से बचते हैं। तो अगर आप भी स्वस्थ रहना चाहते हैं तो अपने डाइट में नियमित रूप से ऐसे भोजन को शामिल कर लीजिए जिनमें विटामिन्स पाई जाती हैं। तो दोस्तों, मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको कैसी लगी? और अगर आपके भी हड्डियों से कट कट की आवाज़ आती है उठते समय, बैठते समय, एक्सरसाइज करते समय, सोते समय, तो आप भी इस वीडियो को ज़रूर देखिएगा। और जो इस वीडियो में मैंने आपको जो तरीके बताए हैं, जिन जिन चीज़ों के बारे में बताया है, उनको आपको खाना है, तो उस तरीके से आप स्वस्थ रह सकते हैं और अपनी हड्डियों को मजबूत कर सकते हैं।